सुबह का समय था। ग्वालियर की हवाओं में वो पुरानी शान और संगीत की मिठास घुली हुई थी। सूरज की पहली किरण जब ग्वालियर किले की दीवारों पर पड़ी तो सुनहरी चमक से पूरा शहर जगमगा उठा। नीचे बाजारों में हलचल शुरू हो चुकी थी। किसी दुकान से समोसे की खुशबू उठ रही थी तो कहीं चाय की भाप के साथ हंसी मजाक के स्वर गूंज रहे थे। राघव, एक कॉलेज का छात्र, रोज की तरह किला देखने निकल पड़ा। लेकिन आज कुछ अलग था। वो सिर्फ पत्थरों को नहीं देख रहा था, वो उन पत्थरों में कहानियां ढूंढ रहा था। राजा मान सिंह का गर्व, तानसेन की रागिनी और सिंधिया राजघराने की पुरानी विरासत। नीचे उतरते हुए वह तानसेन की समाधि पर रुका। वहां हर साल होने वाला तानसेन संगीत समारोह उसे याद आया, जब पूरे देश से कलाकार आते हैं और सुरों की वह गूंज रात भर आसमान में तैरती रहती है। उसने सोचा, शहर की पहचान सिर्फ इमारतों से नहीं बल्कि इन रागों और रसों से है। दोपहर को वह अपने दोस्तों के साथ सुनहरी छतरी और सास बहू के मंदिर देखने गया। वहां की नक्काशी, मंदिरों की दीवार। सुबह का समय था। ग्वालियर की हवाओं में वो पुरानी शान और संगीत की मिठास घुली हुई थी। सूरज की पहली किरण जब ग्वालियर किले की दीवारों पर पड़ी तो सुनहरी चमक से पूरा शहर जगमगा उठा। नीचे बाजारों में हलचल शुरू हो चुकी थी। किसी दुकान से समोसे की खुशबू उठ रही थी तो कहीं चाय की भाप के साथ हंसी मजाक के स्वर गूंज रहे थे। राघव, एक कॉलेज का छात्र, रोज की तरह किला देखने निकल पड़ा। लेकिन आज कुछ अलग था। वो सिर्फ पत्थरों को नहीं देख रहा था, वो उन पत्थरों में कहानियां ढूंढ रहा था। राजा मान सिंह का गर्व, तानसेन की रागिनी और सिंधिया राजघराने की पुरानी विरासत। नीचे उतरते हुए वह तानसेन की समाधि पर रुका। वहां हर साल होने वाला तानसेन संगीत समारोह उसे याद आया, जब पूरे देश से कलाकार आते हैं और सुरों की वह गूंज रात भर आसमान में तैरती रहती है। उसने सोचा, शहर की पहचान सिर्फ इमारतों से नहीं बल्कि इन रागों और रसों से है। दोपहर को वह अपने दोस्तों के साथ सुनहरी छतरी और सास बहू के मंदिर देखने गया। वहां की नक्काशी, मंदिरों की दीवार। सुबह का समय था। ग्वालियर की हवाओं में वो पुरानी शान और संगीत की मिठास घुली हुई थी। सूरज की पहली किरण जब ग्वालियर किले की दीवारों पर पड़ी तो सुनहरी चमक से पूरा शहर जगमगा उठा। नीचे बाजारों में हलचल शुरू हो चुकी थी। किसी दुकान से समोसे की खुशबू उठ रही थी तो कहीं चाय की भाप के साथ हंसी